नमस्ते दोस्तों, अभी फार्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कौन सी नस्ल की बकरी है आपके फार्म के लिए सही। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, हमने गॉट फार्मिंग पे अपने चैनल पे कुछ वीडियोस दे रखे हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर उन्हें देख लें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे अपना एक प्रैक्टिकल नॉलेज शेयर करना चाहता हूँ। वह ये है कि कुछ समय पहले मैं एक पशु चिकित्सक से ये सलाह ले रहा था कि डॉक्टर साहब, ऐसा क्या कारण है जिसके कारण ज़्यादातर बकरी फार्मर्स सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। तो डॉक्टर साहब ने मुझसे कहा कि बकरी एक सामाजिक प्राणी है। जैसे कि हम इंसान समाज में एकजुट होकर रहना पसंद करते हैं, एक दूसरे से मिलना जुलना बातें करना हमें पसंद है। उसी तरह इंसान की ही तरह बकरी भी एक सामाजिक प्राणी है और वो इंसानों के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि बकरियां ज़्यादातर वहीं रहती है जहां इंसानी बस्तियां हैं। तो वो डॉक्टर मुझसे कह रहे थे कि आप बकरी फार्म को जहां इंसानी बस्ती है उसके आसपास बनाओ, ताकि वो उस माहौल से दूर ना रहे। इससे आपकी बकरियां बीमार कम पड़ेंगी, फुर्तीली रहेंगी और उनकी ग्रोथ भी अच्छी आएगी। तो ये थी हमारी पर्सनल नॉलेज जो हमने आपसे शेयर किया। इसमें कितनी सच्चाई है ये तो मुझे नहीं पता, मगर जब इतने बड़े डॉक्टर कह रहे थे तो कुछ ना कुछ सच्चाई इसमें ज़रूर होगी, मगर ये देखना आपकी जिम्मेदारी है। तो चलिए हम अपने वीडियो पे जाते हैं कि कौन सी नस्ल की बकरी है आपके फार्म के लिए सही। दोस्तों, अगर आप वेस्ट बंगाल की वेदर में रहते हैं तो आपको पता होगा कि कुछ समय से ब्लैक बंगाल ये नाम इतना चर्चा हो चुका है कि इंसान को पता ही नहीं चल पा रहा कि एक्चुअल में ब्लैक बंगाल बहुत ही कम मात्रा में है और ब्लैक बंगाल मिलना थोड़ी मुश्किल काम है, क्योंकि ब्लैक बंगाल इतनी बार क्रॉस हो चुकी है कि प्योर ब्लैक बंगाल को ढूंढना बड़ा मुश्किल है। तो आप अगर फार्म स्टार्ट करना चाहते हैं तो ब्लैक बंगाल जैसी दिखने वाली, जैसे कि आपको वीडियो में फ़िलहाल दिख रहा है, इस टाइप के बकरियां जिनके बॉडी में चमक हो, उनकी ग्रोथ अच्छी हो और वो देखने में लगभग ब्लैक बंगाल जैसी ही हो, बस थोड़ी सी उनसे बेहतर हो, उन बकरियों को आप 10 बकरियों के लिए एक सिरोही नस्ल का बकरा रख सकते हैं। इससे आपकी फार्म अच्छी तरह से चल सकती है। इससे आगे चलकर आपको बेनिफिट भी मिलेंगे। और बात करें दूसरे जगहों की, तो दोस्तों बड़े बड़े नस्ल जैसे जमुनापड़ी, तोतापड़ी, बोयर, इस नस्लों के पीछे ना भागकर आप देखें कि आपके यहाँ पे आपके इलाके में कौन सी नस्ल की बकरियाँ आसानी से और कम दाम में मिल जाती हैं। इसके अलावा भी आप वहाँ के वेदर में ढली हुई कुछ बकरियाँ जो उन्हीं की नस्ल की क्रॉस है, उन बकरियों को रख के एक अच्छे नस्ल का बकरा रखकर अपना फार्म को स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।